ये हमारा एक्वामैन, देसी एक्वामैन, देसी एक्वामैन। और एक्टिंग का 50 रुपए कट। लास्ट डे इन गोवा। तो क्या वर्धमान, यो मैन कैसा लग रहा है? अरे बड़ा मजा आ रहा है भाई, बहुत मजा आ रहा है। वो देखो वहाँ पे अमन और सैमसन, निखिल, बोथ आर देयर। भाई इधर ले, ऐसा ले, ऐसा। हाँ एरिक, सिर्फ इधर का मार, इधर मारना है तो इधर ही ऐसा। सुन सुन सुन, हाँ 1 और ये 2। हाँ इधर ले, इधर 1 1 हाँ। 2 बस। सिंकर, अरे बोल रहा हूँ ना तेरे को नंबर। क्या है? एक ये राइट साइड का 1 और लेफ्ट साइड का 2। 1 राइट साइड का 1, अभी लेफ्ट साइड का 2 मार। 2 1 2। अबे तू मेरे साथ सिंक, उधर जा रहा है, उधर आइलैंड के पास। हाँ मेरे साथ सिंक कर। हाँ अभी ऐसे ही फ्लो में चलने दे। आइलैंड, वो आइलैंड उसने बोला आइलैंड तक जाने को। अरे उसने बोला आइलैंड तक जाओ। अबे वर्धन कैसे मार रहे तू? देख टर्न नहीं होना चाहिए अपनी बोट, एकदम स्ट्रेट रहनी चाहिए ऐसा, इधर आइलैंड की तरफ पॉइंटिंग। अभी ऐसा मार। हाँ चल मेरी गाड़ी टिक टिक टिक, चल मेरी गाड़ी टिक टिक टिक। फुल एक्सपर्ट, कायाकिंग एक्सपर्ट हो चुका हूँ मैं। ये रहा पालोलेम का एंड और ये रहा, दिस इज पालोलेम बीच। यो बेबी, दिस इज पालोलेम बीच। और ये अमन यहाँ पे, और ये यहाँ पे सैमसन और निखिल। दिस इज पालोलेम रिजर्व आइलैंड। यहाँ पे हम लोग पहुँच गए। इसको गोल भी कर सकते हो, गोल भी क्या सकते हो। वो रहा
ये जिंदगी